हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं शेयर करने वाली हूँ सबसे टेस्टी स्ट्रीट फूड वेज मोमोज की रेसिपी। मोमोज के साथ साथ मैं आपको बताऊंगी मोमोज की चटनी बनाना भी। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वेज मोमोज बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 2 कप मैदा में मैं ऐड कर रही हूँ सॉल्ट हाफ टी स्पून। फिर मैं ऐड करूँगी इसमें 1 टीस्पून ऑयल। अब हमें हाथों की मदद से अच्छे से मलना है और हमें एक स्मूथ डो तैयार कर लेना है। ध्यान रखें डो जो है वो बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए। डो तैयार हो जाने के बाद इसमें ऊपर से ऑयल लगा लें और फिर एक किचन दाल से ढककर 30 मिनट्स के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ दें। नेक्स्ट स्टेप है वो स्टफिंग बनाने की तरफ। तो चलिए स्टफिंग बनाने के लिए मैंने लिया है कैप्सिकम, कैबेज, अनियंस, ग्रीन चिली, सोया सॉस एंड चिली सॉस। एक पैन को गर्म कर लें, इसमें मैं ले रही हूँ ऑयल गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ ग्रीन चिली का इस्तेमाल ज़्यादा करें क्योंकि मोमोज तीखी होती है। फिर मैंने लिया यहाँ पे अनियंस। सभी सब्जी को मैंने बहुत बारीक काटा है क्योंकि स्टफिंग भरते समय हमें दिक्कत ना हो। फिर मैं इसमें ऐड करी हूँ कैबेज। आपसे भी जितना बारीक हो सके उतना बारीक काट लें, वरना आप सब्जी को ग्रेडी भी कर सकते हो। फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी कैप्सिकम। सब्जी को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, लगभग 1 to 2 मिनट्स तक ही इसे पकाना है। फिर मैं इसमें ऐड करी हूँ रेड चिली पाउडर एंड गरम मसाला पाउडर। ये दोनों मसाले से ही बहुत अच्छी टेस्ट आ जाती है। हम इसमें और मसाले कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी सॉस। पहले मैं डाल दूँगी इसमें ग्रीन चिली सॉस हाफ टी स्पून एंड सोया सॉस। लास्ट में मैं ऐड कर दूँगी इसमें सॉल्ट में ज़्यादा नहीं देना है क्योंकि सॉस में भी काफ़ी सॉल्ट होता है पहले से। स्टफिंग हमारी बिल्कुल तैयार हो गई। अब मैं आपको चटनी बनाना बताऊंगी। चटनी के लिए मैंने लिया है टमाटर, रेड चिली, ग्रीन चिली एंड गार्लिक। 2 टमाटर को बॉईल होने दें, फिर उसमें डालें रेड चिली। इसे हमें थोड़ा सा बॉईल करना है ताकि टमाटर में से हम छिलके हटाकर इसे हम पीस सकें। सारी चीज़ों को जार में डाल दें और फिर इसे अच्छे से ब्लेंड कर लें। ध्यान रखिए ब्लेंड बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि चटनी जो है गाढ़ी होती है, पतली नहीं होती है। ब्लेंड करने के बाद मैं इसे एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। फिर ऐड कर रही हूँ सॉल्ट एंड ऑयल। 1 स्पून के हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लें एंड चटनी इज रेडी। अब चलिए मोमोज की स्टफिंग हम भर लेते हैं। ये रहा हमारा पहला शेप। दोस्तों मैं आपको टोटल में 6 शेप्स बताऊंगी। ये पहला शेप जो है ये है मोदक का शेप। ये सेकंड शेप है, इसे मैं स्टार का शेप दे रही हूँ, देख सकते हो। ध्यान रखें दोस्तों स्टफिंग बहुत ज़्यादा ना भरे वरना ये निकल सकती है और शेप बिल्कुल अच्छी नहीं बनेगी। और तो और पानी का भी ज़्यादा इस्तेमाल ना करें वरना ये स्लिपी हो जाती है तो शेप नहीं आ पाती है। इस तरीके से एक तरफ से फोल्ड कर दें। ये हमारी तीसरी शेप भी बिल्कुल रेडी है। मोमोज का टेस्ट तो इम्पॉर्टेंट है ही, साथ ही साथ मोमोज का शेप से भी बहुत बढ़िया लगता है दोस्तों देखने में एंड खाने में भी इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ शेप से डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट भी आता है। काफ़ी अच्छा टेस्ट लगता है शेप से भी। तो शेप भी आप अलग अलग ट्राई कर सकते हो इस तरीके से। एक तरफ से फोल्ड कर ले एक साइड से और फिर इसे पिंच करें और इस तरीके से फोल्ड करते जाएं। ये हमारा आखिरी शेप है, ये भी बिल्कुल तैयार हो गया है। इस तरीके से अच्छे से पिंच कर ले एंड इट्स रेडी। अब हम इसे स्टीम कर लेंगे। स्टीम करने के लिए मैंने इस तरीके की छलनी का इस्तेमाल करा है। अगर आपके पास मोमोज पैन नहीं है तो बिल्कुल टेंशन ना लें, इस तरीके की छलनी में आसानी से आप बना सकते हैं। इसे यूज़ करने से पहले ध्यान रखें अच्छे से ऑयल ग्रीस करना ना भूलें। मोमोज को अलग अलग ही रखें और उसके बाद इसे एक प्लेट की मदद से ढक दें। 20 मिनट्स के बाद देखोगे आपकी मोमोज बिल्कुल रेडी है। ये ट्रांसपेरेंट होने लगती है। अब इसे एक प्लेट पे निकाल लें। इसे
सर्व कर रहे हैं इस चटनी के साथ, टमाटर और मिर्ची की चटनी के साथ, बहुत टेस्टी लगती है। तो हमारा मोमोज बिल्कुल रेडी हो गया है। ये मैं आपको मोमोज की स्टफिंग दिखाती हूँ अंदर की। इट्स सो यम्मी। Enjoy this with your family and friends.